अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हमजा मुनीर चैनल। और आज मिल टाइम, आज ये बेबी भी आया हुआ है, ब्लैकी आया हुआ है और वाइटी मेरी मामू घुसी हुई है और नेवला भी आया हुआ है आज। छोटे बेबी स्पीडी हो गया, स्पीडी गया, आज स्ट्रेंजर नहीं आया। ये देखो वो आया हुआ है नेवला, कमजोर नेवला है। उस नेवले को दिन था मैं देख रहा बेचारा। ये लो उस बेचारे को कुछ भी नहीं मिला। ओ ये देखिए वो नंगा वाला था। बबलू लालू लालू ये लो ब्लैकी, चीतू चीतू और ब्लैकी आज नहीं आया स्ट्रेंजर। ब्लैकी अच्छा हम लाडी करानी थी, लाडी का शौक था बहुत। लाडी करा इतनी छोटी सी आवाज़ क्यों है आपकी, निकलती नहीं है तो इतनी छोटी सी आवाज़ जो निकलती नहीं है, ऐसी क्यों आवाज़ रखी हुई है आपने। लो चलो खा लो खा लो खा लो चलो खा लो। पार्टी चलो लकड़ी से क्या कर दिया, वो सामने बैठा हुआ खा रहा है, वो देखे वो बैठा हुआ। आ जाओ बाहर आ जाओ। ओहो वो आ गया। नहीं नहीं इसको नहीं मारना, इसको मारने लगा था वो, मारने लगा था वो। चलो कोई भी कुछ नहीं कर रहा, कोई भी कुछ नहीं कर रहा। आजा चलो चलो खा लो खा लो खा लो खड़ा मोटी तुम। आप उसको क्यों मारना चाह रही हो, क्यों मारना चाह रहे थे, भाग जाएगा अभी। आ जाओ। उसको मैंने रोका तो वो चला गया है। बोला आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, वो गुस्सा नहीं किया। आ जाओ वापस आ जाओ। हाँ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ और मम्मी आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आगे आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मैंने गुस्सा तो नहीं किया था, डर गए थे। मैंने सिर्फ रोका था कि उसको ब्राउनी को तो ना मारा करूँगा यार, बेचारा शरीफ सा बिल्लू है, ब्राउनी को मारने में तो क्यों बनती ना। ठीक है मारते हो, लेकिन हर एक को तो नहीं मारा करो ना। उठ तुम बस चल पड़ी चल। ये सारी मस्तियाँ दुनिया जान के अंदर तुम्हारी इकट्ठी हुई होती हैं हर वक्त। क्या हुआ बेटी नहीं मारती बेटी यार। आज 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 मारती बेटी नहीं मारती। चलो आ जाओ। उसको मारने के लिए जा रहा है, उसके कान देखो किधर चले जाते हैं बेचारे के। क्यों मार रहे हो उसको, उसको मार क्यों रही हो बेटी बेटी
बेटी बेटी बेटी बेटी बेटी बेटी बेटी बेटी बेटी आई क्या करती हो? चक्की काट रही हो यार। तो बेटी आएगी तो अलग समझ जाएगी तुझे। क्यों मार रही हो? क्यों मार रही हो? क्यों मार रही हो? क्यों मार रही थी? आजा मोटी तुम मस्ती तुम मस्ती मस्ती। अब बताओ अब कितनी डरती हो? अब कितनी डरती हो? वाइटी से इतना डरती हो, पता नहीं क्यों। उसको गंदा कर दिया तुमने। वो देखो उससे क्यों डरती हो? उससे क्यों डरती हो? हाँ अब क्यों गुम कर रही थी? अब डरी हो ना? शदीद डरी है अभी। सिंगल स्पॉट के पीछे पड़ी रहती है। सिंगल स्पॉट हाँ घुमा रही थी मोटी तुम। चलो खा लो। ओए गिरने लगे हो, खाते खाते नीचे गिरने लगे थे। पोलार्ड सीले में भी आ गई। लकी वो बैठा हुआ है, वाइटी उधर से आ रही है। वाइटी लकी क्या हुआ था? नीचे तो लाड ही नहीं करा था, ऊपर जाकर करा लेता। ओह लम्बा पड़ रहा था जाकर। क्या हुआ था? लकी लकी आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। क्या कर रही हो यार? स्ट्रेंज बिल्ला बने हुए हो। ये क्या कर रहा है? चलो वाइटी को देख के उधर ही लंबी पड़ गई। वो नहीं मारना नहीं उसको। रोनी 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 सब रोनी को लड़ी करो तो वो रोनी और रोनी उसको नहीं कुछ कहता, उसको तो लाड कर रहा है। उसको कुछ नहीं कहा उसने। बेबी आ जाओ, स्पीडी आ जाओ, स्पीडी आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ स्पीडी आ जाओ। स्पीडी उसका फेवरेट है, उसको उसने कुछ नहीं कहा। आ जाओ आ जाओ स्पीडी आ जाओ। लकी हवा चल रही है बड़ी शदीद किस्म की। मुझे ब्राउनी इधर ही बैठ खा रहा है। ब्राउनी ब्राउनी आज तुम बच गए हो, वरना पोलार्ड 51st एपिसोड में तुम्हें रगड़ने वाला था। कल तो मम्मी ने उसको बचा लिया। ब्राउनी वो भाग जाता है गेस्ट अपीयरेंस से। हाँ जी वाइटी व्हाट आर यू डूइंग? वाइटी वाइटी अपने आप को लाडियाँ कर रही थी। वाइटी अपने आप को लाडियाँ कर रही थी। अच्छा अपने आप को लाडियाँ कर रही थी वाइटी। कैसे लाडियों को मोटा खुर कर रही। छोटी बिल्ली और बिल्ली वो देखो ऊपर से वो आने वाली हैं कब्बे चीले साइड पे होते हैं तो आ जाएंगे। मोटी दुम ये आ गई शदीद किस्म की चीले।
व्यू थोड़ा सा चेंज करता हूँ ताकि लाइट ठीक रहे। फील्डिंग की तैयारी तो कर रही हैं, फील्डिंग में फिर लग गए हैं यार उतारने, काफ़ी बड़े बड़े हो गए। पोलार्ड वापस आ गया, पोलार्ड पोलार्ड ले लो, खा लो। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आपको सूरज भी दिखा रहा हूँ साथ साथ, और शेयर करें आप फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, और जब भी आपको टाइम मिले आप ज़रूर उसको देखें। प्लीज़ सब्सक्राइब टू दिस चैनल and hit the bell icon so that you can get the notification for all new videos we upload on daily basis. No spot is here, and do comment below and tell us which cat do you like the most. Children are playing outside. Wearing masks, that's the need of the time. Amar is with them. Amar is playing outside. Let me show you. There he is. Amar is there. हम मूवी देख रहे थे, कराटे किड, फिर रुकवा भी आपके लिए। कराटे किड, एक बच्चा चाइना में जाता है, उसकी मूवी है। चीजें नीचे आना शुरू हो गई, ये देखें। चलें जी, with the request that you please subscribe to this channel, and we have seen everything, almost everything here. Because of Anton, the jungle, the forest behind our house is thin now, and that's why pigs and jackals, they are not coming here early. They do come during night time, but at that time we don't have the lights behind the house, so it's really difficult to get the video at that time. I'll buy some lights and then I'll make some videos at the night time so that you enjoy those too. So that's it for today, and hope to see you tomorrow. Till then, take care and bye bye.